ममता जी, आपकी शायरी है जरा ध्यान सुनिएगा, बड़े ही प्यार से आपके लिए मैंने बनाया है। शायरी की एक भी लाइन अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वो मोहब्बत जो तुम्हारे दिल में है, वो मोहब्बत जो तुम्हारे दिल में है, उसे जुबान पर लाओ और बयां कर दो। आज बस तुम कहो और कहते ही जाओ, आज बस तुम कहो और कहते ही जाओ, हम बस सुने ऐसे बेजुबान कर दो, ऐसे बेजुबान कर दो।